हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। दोस्तों, आज मैं गोल्ड सिटी आया हूँ काम करने के लिए नोमी भाई के घर और अदनान भाई के घर। ये देखें, अब पहले हमने यहाँ इसको देनी है सेफ्टी। ये देखें, ये हम यहाँ से उतरे हैं। ये देखें, ये यहाँ से हमने इसको देनी है सेफ्टी। ये यहाँ तक, यानी कि यहाँ पे लगेगी एंगल। वो भी इंशाल्लाह हम आपको लगते हुए दिखाएंगे, और जो फ़न होगा वो भी हम लग करते हुए आपको दिखाएंगे। अदनान भाई को भी हम आपको दिखाएंगे। तो देख लें अदनान भाई, आप अपने आप को देख लें। अदनान भाई राजपूत होते हैं ना, मेहनती होते हैं। ये देखो माशाल्लाह, हम तो बहुत मेहनती हैं। ये आपके सामने हाल आप देख सकते हैं। भाईजान, आप हाल अथे मेरा रंग भी देख सकते हो कितना चिट्टा हो गया। अच्छा दोस्तों, ये काम है। और रास्ते में क्या साथ बस वीडियो में बने रहना, हम आपको आसमान तक की सैल कराएंगे। बाकी कोशिश करेंगे हम आपको वीडियो पूरी दिखाएं। तो ये देखो हम कहाँ खड़े हुए हैं। हम यहाँ खड़े हुए हैं और देखो इस जगह पे वेल्डिंग कर रहे हैं, सेटिंग बना रहे हैं। ये नुमान भाई देख लो आप। अदनान भाई आप भी आ जाओ। अभी बाकी पड़े हुए ना, बाकी 10 पीस पड़े हैं। तो दोस्तों, ये सेटिंग है अभी। उसकी भैन का टका, इसका क्या करूं। अदनान भाई, मैं आपको सेलफोन दे रहा हूँ, आपने जरा शॉट लेना ऊपर से। भाईजान, हाँ, ये जैसे मोबाइल पकड़ा वैसे अपने शॉट लेना। ये देखें हम कहाँ चढ़े हैं। दोस्तों, वेल्डिंग प्लान हमारा ख़राब हो चुका है। अंकल जी ऑपरेट कर रहे हैं, इसका देख रहे हैं क्या मसला है। करंट इधर चालू हो रहा है, करंट आ रहा है, पर वेल्डिंग राड नहीं चला रहा। भाईजान, कैसा लगा हमारे साथ काम करवा के? बहुत अच्छा। अभी तो मज़ा आना था, लेकिन मज़ा पूरा आया नहीं। अब चाल सेट हुई थी, फिर बैठ काम स्टार्ट होना था। सर, इसमें भी कोई अल्लाह पाक की बेहतरी होगी मालिक की। ये देखो दोस्तों, हमने ये सेटिंग आज की बनाई है। ये देखें, ये और मेरी तो सेटिंग हुई हुई है। ये देखें, दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ क्या सेटिंग है इसकी। और ये गोल्ड सिटी है, यहाँ पे काम कर रहा हूँ मैं। ये देखें, ये हाइट देखें, ये कितनी हाइट है। ये किस नुमान भाई को दिखा रहे हो? नुमान भाई, मेरा व्लॉग देखना, शर्जील आवाज ब्यूटीफुल व्लॉग पे। ये देखें, ये देखें, ये रह गया जिस सारी अब कटिंग करके लेवल होगा। लेवल होने के बाद ये ना इस शेप में लगेगा, यानी कि ना ये इस शेप में। तो जैसे ये इंशाल्लाह कंप्लीट होगा मैं आपको दिखाऊंगा। मुझे लगता है आज मैं व्लॉग अपलोड करना पड़ेगा। वो रीज़न ये है कि अपडेट रहना पड़ेगा मुझे। अपडेट रहूँगा तो व्यूवर्स की नज़रों में रहूँगा तो काम होगा, वरना निश्ता होगा। तो इंशाल्लाह मैं जा रहा हूँ शॉप पर, तो मिलते हैं शॉप पर, क्या नज़ारे हैं क्या नहीं है। रास्ते में छोटे मोटे नज़ारे आपको दिखाता जाऊँगा। दोस्तों, आज में दूसरा दिन है। ये देखें, ये नज़ारा चेक कर। भाईजान, क्या हाल है आपके? दोस्तों, दूसरा दिन अब यहाँ पे लगे हुए हैं और
हम भी जल्दी जा, ये देखो मैंने ये सेटिंग बनाई है। हाँ भाई ये देख लो, ये तुसी देख लो, तुसी देख लो, ऐ सारे साढ़े बंदे भी देख लो। ध्यान से अंकल जी, यहाँ से ना हो आप, नहीं नहीं यहाँ से ना हो आप, जान दो। ओ अदनान भाई, तो आप वहाँ से आ जाओ, आप आ जाओ ऊपर पे, ऊपर आ जाओ, अब यहाँ से। दोस्तों ये देखो, ये गोल सिटी की छत के नज़ारे हैं और ये हम बैठे हैं धूप में और कमा रहे हैं। बस काम भी हमारा थोड़ा सा रह गया, यानी कि हाथी लंग गया, पूंछल रह गई है। पूंछल ही थोड़ी सी फिनिशिंग पे आ गई है, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो, ये देखो, खौफ ही आ रहा है मुझे कसम से। ये देखिए, ये मैं तकरीबन 60 फुट या 65 फुट हाइट पे मैं बैठा हूँ, काम कर रहा हूँ। दूसरी की भी तीसरी, ये सिंगल है, मैं तीसरी मंजिल पे आज बेड चढ़ा हुआ हूँ मैं, तीसरी मंजिल की छत पे। ये देखें। हाँ भाई मैं, क्या कर रहे हैं, कितनी देर है? हाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी है और बस उसकी पिटाई कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह काम कर ली। अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है, काम हो गया। आप भी ये वीडियो बनाते हैं, बस वीडियो को लाइक किया करें, कमेंट किया करें और पूरी ज़रूर देखा करें कि शर्जील भाई कर क्या रहे होते हैं। ये आप लोगों के लिए ख़तरनाक काम कर रहा हूँ मैं, बाकी अपन के पास पैसे की कमी नहीं है। इधर क्यों करती है बताओ ना, शाम शाम तक। दोस्तों काम हमारा कंप्लीट हो गया। नुमान भाई भी 10 साल लगे हुए, वीडियो में नज़र भी आएंगे आपको। इनका चैनल नहीं है, बल्कि मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाए, मैं इनका चैनल बनवा दूंगा। मैं इनको इसी आज यूट्यूबर बनाना है। दोस्तों ये देखो, ये काम कंप्लीट हो गया। देखें ये सारा काम कंप्लीट, ये देखें काम सारा कंप्लीट हो गया और ख़त्म हो गया। अब हम क्लोजिंग कर, सामान उठा के सारा नीचे लिया। थक गया भाईजान, और 3 दिन लगा के एक वीडियो कंप्लीट हुई है। 5-7 मिनट की, 8 मिनट की, सुकून से देखा करो आप। ये आप लोगों के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ, इतनी मेहनत करता हूँ, तो काइंडली आप वीडियो पूरी देखा करें, स्किप ना कर करके देखा करें। ये मेहरबानी होगी सरकार आपकी, मेरे व्यूवर्स एंड मेरे सब्सक्राइबर्स, लव यू हो गया जी। चल सामान लिया बेटा, वॉलेट देख, वॉलेट। दोस्तों ये ग्रिल का काम मेरा कंप्लीट हो चुका है। सेफ्टी ग्रिल है, बैक सेफ्टी ग्रिल, मैं आपको दिखाता हूँ। इंशाल्लाह काम पूरा हो चुका है, अल्लाह पाक का शुक्र है। मैं आपको ग्रिल दिखाता हूँ, ये देखें, ये जी सेफ्टी ग्रिल, इंतहाई सस्ती और सिक्योर ग्रिल, और ख़ूबसूरत भी इतनी लग रही है। आप कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसी लग रही है। ये देखें आप, ये देखें, कमेंट में ज़रूर आप बताना कि कैसी लग रही है। ये मेरी 3 दिन की मेहनत है इस ग्रिल। हाँ जी, उमर, मैं और ये ग्रिल कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। सही है ना उमर, सही है ना?